Welcome back to our second part of 8th class Honey Duo. This is Jody's fawn. Jody gave himself over to thoughts to the fawn. They passed the abandoned clearing. जोडी हिरनी के बच्चे के ख्यालों में खोया रहा और वो उस जंगल के पार्ट को पार कर गए. He said, cut to the north, Millville. It was up here that Pa got bitten by the snake and killed the doe, and I saw the pond. तो उसने कहा मिलविल नॉर्थ की ओर मुड़ जाओ. कट मीन्स उस तरफ मुड़ जाओ. इसी जगह पर पापा को सांप ने काटा था और उन्होंने हिरनी को मारा था और मैंने हिरनी के बच्चे को देखा था. सडनली जोडी वॉज अनविलिंग टू हैव मिलविल विद हिम. अचानक ही जोडी को मिलविल को अपने साथ रखने की इच्छा नहीं हुई. इफ़ द फोन वॉज डेड and could not be found, he could not have his disappointment seen. तो उसने कहा कि अगर हिरन का बच्चा मर गया होगा या मुझे ना मिला तो वह उसकी निराशा नहीं देख सकता. And if the fawn was there, the meeting would be so lovely and so secret that he could not endure to share it. और अगर उसे हिरन का बच्चा मिल गया तो फिर उन दोनों की जो मीटिंग होगी, जो मुलाकात होगी, वो इतनी अच्छी होगी कि वो उसको बांटना नहीं चाहता, वो उसे सीक्रेट ही रखना चाहता है, किसी से शेयर नहीं करना चाहता. He said, it is not far now, but the scrub is very thick for a horse. I can make it on foot. उसने कहा बस अब ज़्यादा दूर नहीं है, पर घोड़े के लिए झाड़ियाँ बहुत ही घनी हैं, थिक हैं, मैं पैदल ही चला जाऊंगा. But I am afraid to leave you, boy. Suppose you got lost or got bitten by the snake too. तो उसने कहा मिलविल ने, पर मैं तुम्हें ऐसे छोड़ नहीं सकता, मुझे तुम्हें छोड़ते हुए डर लग रहा है. अगर तुम अपना रास्ता भटक गए, कहीं खो गए या तुम्हें भी सांप ने काट लिया तो मैं क्या करूँगा. आई विल टेक केयर. इट माइट टेक मी अ लॉन्ग टाइम टू फाइंड द फॉन. इफ़ ही इज़ वॉन्डर्ड लीव मी ऑफ राइट हेयर. तो उसने कहा जोडी ने, मैं अलर्ट रहूँगा, हिरन के बच्चे को ढूंढने में अब ज़्यादा टाइम लग सकता है और अगर वह भटक गया होगा तो इसलिए तुम मुझे यहीं पर छोड़ दो. ऑल राइट, बट यू टेक इट ईजी नाउ, यू नो नॉर्थ हेयर एंड ईस्ट. पर फिर वो कहता है ठीक है, पर अब तुम चिंता मत करना. वो उसे बताता है कि यहाँ पर नॉर्थ है और यहाँ पर ईस्ट है. देयर एंड देयर दैट टॉल पाइन मेक्स अ बियरिंग. वहाँ और वहाँ. फिर कहते हैं ये पाइन का जो ट्री है, देवदार का जो पेड़ है, ये पहचान के लिए मैं बता रहा हूँ. सो लॉन्ग मिलविल, आई एम ओब्लाइज्ड. तो उसने कहा इतनी दूर मैं ओब्लाइज्ड हूँ. ओब्लाइज्ड मीन्स तुम्हारा थैंकफुल हूँ. ही वेटेड फॉर द साउंड ऑफ द हूव्स टू द एंड, देन कट टू द राइट. उसने हूव्स क्या होंगे, जो घोड़े के पैरों की आवाज़ है, उसने घोड़े के पैरों की आवाज़ को दूर तक जाने दिया और फिर वो राइट की ओर मुड़ गया. द स्क्रब वॉज स्टिल. झाड़ियाँ अभी भी शांत थी. ओनली हिज ओन क्रैकलिंग ऑफ ट्विग्स साउंडेड अक्रॉस द साइलेंस. तो उस चुप्पी में सिर्फ उसी के द्वारा जो उसके पैरों से टहनियों के तोड़े जाने की आवाज़ आ रही थी. He wondered for an instant if he had mistaken his direction. तो एक पल के लिए वह हैरान हुआ कि कहीं वो गलत डायरेक्शन में तो नहीं आ गया. Then a buzzard rose in front of him and flapped into the air. तब उसके सामने एक बजर्ड, एक गिद्ध पक्षी आया और वो हवा में अपने पंख फड़फड़ाने लगा. ही केम इन टू द क्लियरिंग अंडर द ओक्स. ओक के पेड़ों के नीचे वो क्लियर साफ सी जगह में आ गया. बजर्ड सैट इन अ सर्कल अराउंड द कार्केस ऑफ द डो. तो उसने क्या देखा कि जो गिद्ध थे वो हिरनी के डेड बॉडी, कार्केस मीन्स डेड बॉडी, के चारों ओर एक सर्कल, घेरा बनाए हुए थे. दे टर्न देयर हेड्स ऑन देयर लॉन्ग स्क्रोनी नेक्स एंड हिस्ड एट हिम. वो अपनी लंबी पतली गर्दन पर से अपने सिर हिला रहे थे और उस पर हिस, फुफकार रहे थे.
He threw his bow at them and they flew into an adjacent tree. तो उसने अपनी टहनी उनकी ओर फेंकी और फिर वो सब उड़ गए. The sand showed large cat prints but the big cats killed fresh. तो क्या देखा उसने कि रेत पर शेरनी, कैट किसके लिए आया है, बिग कैट शेरनी के, तो वहाँ पर शेर के पंजों के निशान थे. पर क्या होता है कि जो शेर है वो तो किल्ड फ्रेश, ताज़ा ही मांस खाते हैं. एंड दे हैड लेफ्ट द डो टू द कैरियन बर्ड्स, इसलिए वो हिरनी का सड़ा हुआ मांस उन बर्ड्स के लिए छोड़ गए. ही पार्टेड द ग्रास एट द प्लेस वेयर ही हैड सीन द फॉन, उसने उस जगह से घास को हटाया जहाँ उसे हिरनी के बच्चे को देखना था. इट डिड नॉट सीम पॉसिबल दैट इट वॉज ओनली येस्टरडे, ऐसा नहीं लगता था कि ये अभी कल की ही बात हो. द फोन वॉज नॉट देयर, हिरनी का बच्चा वहाँ पर नहीं था. ही सर्कल्ड द क्लियरिंग, तो उसने साफ जगह का चक्कर लगाया. देयर वॉज नो साउंड नो साइन, वहाँ कोई आवाज़ नहीं थी, कोई निशानी नहीं थी. द बजर्ड क्लैक्ड देयर विंग्स, तो जो गिद्ध थे वो दोबारा से मांस खाने के लिए अपने पंखों को फड़फड़ा रहे थे. He returned to the spot where the fawn had emerged and dropped on all fours. वह उस जगह पर लौट आया जहाँ हिरनी का बच्चा दिखाई दिया था. He dropped on all fours, studying the sand for the small hoof prints. The night's rain had washed away all tracks except those of cat and buzzard. तो क्या हुआ, जमीन पर लेटकर छोटे छोटे खुरों के पैरों के निशान देखने लगा. कहता है रात को जो बारिश हुई उस बारिश की वजह से सभी निशान जो थे शेर के, गिद्ध, पक्षियों के, उनके पंजों के निशान, वो सब बारिश की वजह से धुल चुके थे. नाउ द थर्ड पार्ट. मूवमेंट डायरेक्टली इन फ्रंट ऑफ हिम स्टार्टल्ड हिम सो दैट ही टम्बल्ड बैकवर्ड. तो उसने उसके ठीक सामने हुई हलचल ने उसको चौंका दिया जिससे वो पीछे की तरफ लुढ़क गया. द फोन लिफ्टेड हिज फेस टू हिज, हिरन के बच्चे ने अपना चेहरा ऊपर उठाया. इट टर्न्ड हिज हेड विद अ वाइड wandering motion and shook him through with a stare of his liquid eyes. उसे एक बहुत ही हैरान कर देने वाली चीज़ ने अपना सिर घुमाया और अपनी आंसुओं से भरी आंखों से उसे हिलाकर रख दिया. It was quivering. It made no effort to rise or run. Jody could not trust himself to move. वह कांप रहा था, उसने उठने और भागने की कोई कोशिश नहीं की. अब जोडी विश्वास नहीं कर सका कि वो हिल डुल नहीं सकता. He whispered, "It's me." वह धीरे से बोला कि यह मैं हूँ. The fawn lifted the nose, scenting him. और उस हिरन के बच्चे ने उसको सूंघते हुए अपनी नाक ऊपर उठाई. He reached out one hand and laid it on the soft neck. उसने अपना हाथ आगे बढ़ाया और उसे अपनी गर्दन पर रखा. The touch made him delirious. तो जो टच था उसने उसको delirious means excited, उत्तेजित कर दिया. He moved forward on all fours until he was close beside it. वह तब तक अपने चारों हाथ पैरों पर आगे बढ़ता रहा जब तक वो उसके बिल्कुल पास ना आ गया. He put his arms around his body. A light convulsion passed over it, but it did not stir. उसने अपनी बाहें, अपनी बाजुएं भी उसके शरीर के चारों ओर लपेट दी, पर हिरनी के बच्चे में हल्की सी कंपन हुई, पर वह हिला नहीं. He stroked its sides as gently as though the fawn was a china deer and he might break it. उसने इतनी कोमलता के साथ उसको सहलाया जैसे कि वो चाइना डियर हो, मीन्स चीनी मिट्टी से बना हुआ कोई हिरन का बच्चा हो, कि कोई उसे तोड़ ना दे. इट्स स्किन वॉज वेरी सॉफ्ट. उसकी स्किन बहुत सॉफ्ट थी. इट वॉज स्लीक एंड क्लीन एंड हैड अ स्वीट सेंट ऑफ ग्रास. वह चमकदार और साफ थी और उसमें से घास की खुशबू आ रही थी. He rose slowly and lifted the fawn from the ground. Its legs hung limply. तो वह धीरे से उठा और हिरनी के बच्चे को जमीन से उठा लिया और उसकी जो टांगे थी लिम्पली, बड़ी ऐसे निर्जीव सी लग रही थी. They were
surprisingly long, and he had to hoist the fawn as high as possible under his arm. वो बड़े ही अजीब से तरीके से लंबी थी और उसे उस हिरनी के बच्चे को जितना हो सकता था उसे ऊपर उठाना था. He was afraid that it might kick and bleat at sight and smell of his mother. उसे डर लग रहा था कि वह अपनी माँ को देखकर या उसकी खुशबू, उसकी स्मेल को लात ना मार दे. He skirted the clearing and pushed his way into the thicket. तो वह साफ की गई जमीन के किनारे किनारे चला और घनी झाड़ियों में से उसने अपना रास्ता बनाया. It was difficult to find through with his burden. उसे उठाकर जंगल से बाहर निकलना मुश्किल था. The fawn's legs caught in bushes and he could not lift his own with freedom. उस बच्चे की, जो हिरन का बच्चा था, उसकी टांगें झाड़ियों में उलझ जाती थी और वो खुद अपनी टांगों को फ्री नहीं कर पा रहा था. He tried to shield his face from prickling vines. उसने कंटीली बेलों से उसके चेहरे को पूरी तरह से बचाने की कोशिश की. It had moved with its stride. उसने लंबे लंबे कदम भरने चाहे. His heart thumped with the marvel of its acceptance of him. उस हिरनी के बच्चे ने उस जोड़ी को एक्सेप्ट कर लिया जिससे उसका दिल धड़क रहा था. He reached the trail and walked as fast as he could until he came to the intersection with the road home. वह आम रास्ते पर पहुंच गया और जहाँ तक संभव, उससे जहाँ तक पॉसिबल हो सका, वो तेज स्पीड से चलने लगा कि घर की तरफ जाने वाली सड़क के मोड़ पर पहुंच जाए. He stopped to rest and set the fawn down on its dangling legs. वह आराम करने के लिए रुक गया और उसने हिरन के बच्चे को उसके लड़खड़ाते हुए पैरों पर खड़ा कर दिया. It wavered on them. It looked at him and bleated. वह अपनी टांगों पर आगे पीछे चला. उसने जोड़ी को देखा और bleated, मिमियाने लगा.